टू फाइल हरासमेंट कंप्लेंट केस अगेंस्ट अ नेबर। नेबर बहुत ज़रूरी, और ऐसा जो बदमाश टाइप का हो, परेशान करता हो आपको। शहरों में और आजकल तो गाँव में भी लोगों की जो वॉल्स होती है ना, जो दीवारें होती हैं, आपस में सट गई हैं, और इसकी वजह से बाजू वाला क्या कर रहा है वो आपको मालूम रहता है। और वो हो सकता है लेट नाइट पार्टी कर रहा हो, वो शराब पी रहा हो, वो कुछ ऐसी हरकतें कर रहा हो जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा तकलीफ में आ रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि वो जानबूझ करके आपके घर के सामने पानी छोड़ देता है, या कुछ ऐसी स्थिति जहां पर लगातार आपको इनकन्वीनियंस हो रही है, परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस स्थिति में आपको क्या करना है? फॉर एग्जाम्पल हम समझते हैं, जैसे अगर पहले हम एक जनरल एक्सेप्शन को ले लेंगे, क्योंकि जनरल जो बात है वो ज़रा हम समझेंगे, और उसके बाद इस वीडियो को हम सेकेंड पार्ट में लेंगे, इसी पर्टिकुलर वीडियो में, जहां पर हम कानून के बारे में समझेंगे कि भाई आपके पास में कौन कौन से लीगल एक्शन या लीगल रेमेडीज अवेलेबल होती हैं अगर आपका जो नेबर है, जो पड़ोसी है, वो आपको तंग या परेशान करता है। तो चलिए हम पहले बात करते हैं कुछ जनरल एजम्पशंस की। फॉर एग्जाम्पल लेट नाइट